लो भी न्यू प्रैंक के साथ आपके सामने दोबारा हाजिर है। ये वासलीन है और अब देखिए इसके साथ क्या होने वाला है। लेट्स गो। हेलो, चलिए शुरू करते हाँ हैं। ठीक है। एक मिनट भाई, गल सुनना। हाँ ठीक है, मैं आ रहा। अच्छा यार, सलमान की व्यवस्था किस तरफ है? ठीक है भाई, भाई हाँ क्या किया यार, जुकाम लग गया सी यार, बस जरा हो गया काम यार, सारा। बदतमीज नहीं है पैन। यार यार जुकाम लग गया सी यार, कोई नहीं होता, खैर है गंद पाया है यार, तेन को नहीं लगता जुकाम? बाजी, लेकिन ये तरीका तो नहीं ना है कोई यार। अच्छा भाईजान, अच्छा गुस्सा ना करो, उस सामने कैमरा लग गया, मजाक कर रहे हैं तुम्हारे साथ। ओ देखो, ये वैसलीन है, वैसलीन, टेंशन ना लो, हमें कोई शय नहीं है, और वैसलीन है बस।